आज हम बेसन का शीरा बना के तैयार करेंगे। गरम गरम बेसन का शीरा, जिसे बेसन का पाना भी कहते हैं, उसे हम तैयार करेंगे। सर्दियों के लिए ये बहुत अच्छा रहता है, सेहत के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद रहता है सर्दियों में। बेसन का शीरा बनाने के लिए हमने 1 कटोरी चीनी ले ली है, 1 कटोरी बेसन ले लिया है और 1 कटोरी गाय का शुद्ध देसी घी ले लिया है। तीनों चीज़ें बराबर क्वांटिटी में लेनी हैं। सबसे पहले हम गैस पर कढ़ाई रखेंगे और घी को, गाय के शुद्ध देसी घी को उसमें पिघला लेंगे। अब हम एक पैन लेंगे, उसमें 1 कटोरी चीनी डालेंगे और उसी कटोरी से 5 कटोरी चीनी में पानी डालेंगे। शीरा बनाने के लिए पानी ज़्यादा क्वांटिटी में चाहिए होता है। अब हम 5 कटोरी इसमें पानी डाल देंगे। अब हम इसको गैस पर रख के चीनी घुलने के लिए रख देंगे, ताकि पानी में चीनी अच्छी तरह से घुल जाए। अब हमारा घी पिघल गया है, गर्म हो गया है। गैस को बिल्कुल लो कर देना है और इसमें अब हम 1 कटोरी बेसन डाल देंगे शीरा बनाने के लिए। अब बिल्कुल लो आंच पर लगातार चलाते हुए 7-8 मिनट के लिए हमने इस बेसन को, जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए, खुशबू ना आ जाए, तब तक लो आंच पर घी में बेसन को भूनना है। आंच बिल्कुल लो होनी चाहिए, लगातार चलाते रहना है। अगर हम चलाएंगे नहीं, छोड़ देंगे, तो बेसन जल जाएगा। इस तरह से लगातार चलाते हुए हमने बेसन को 7-8 मिनट के लिए भूनना है। अब हमारी चीनी भी पानी में घुल गई है, वहाँ गैस को हम बंद कर देंगे। बेसन को भूनते जाएंगे। भुन रहा है बेसन का कलर, देखो जैसे जैसे बेसन भुन रहा है उसका कलर कैसे चेंज हो रहा है और बेसन से बहुत अच्छी खुशबू आना शुरू हो गई है। जैसे जैसे बेसन भुन रहा है घी में, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। हमारा बेसन अच्छी तरह से भुन गया है, 7-8 मिनट हो गए हैं लगभग भुनते हुए। अब हम इसमें आधी कटोरी पानी डालेंगे और अच्छी तरह से 2 मिनट और इस तरह से चलाते हुए भुनेंगे। इस तरह से चलाते हुए इसको 2 मिनट और वो भून लेना है। हमारा अच्छी तरह से बेसन शीरा बनाने के लिए भुन गया है, कलर भी बहुत अच्छा आ गया है। बिल्कुल लो आंच पे हमने ये सारा प्रोसेस किया है भुनने वाला। अब हमने जो चीनी पानी में घोली है उसे अब हम बेसन में डाल देंगे और इसको अब फिर से लगातार चलाते हुए अब हम इसको पकाएंगे। लगातार चलाना है ताकि लम्प्स ना बने। साइडों में जो बेसन लगा हुआ है उसे भी हम खुरचते जाएंगे। अच्छी तरह से खुरच लेना है साथ साथ में और इसमें घोलते जाना है। अब हम आंच को लो से मीडियम पे कर लेंगे, थोड़ा तेज़ कर लेंगे आंच को और अच्छी तरह से बॉईल भी आने देंगे। पर ये याद रखना है कि हमने चलाते रहना है। साइडों से बेसन को अच्छी तरह से खुरच के उसको भी पानी में इस तरह से घोल देना है, बॉईल आने देना है। बॉईल आने लग पड़ा है। अब लगातार चलाते हुए हम बॉईल आने की स्टेज पर अब इसको 5 मिनट पकाएंगे, जिससे कि पानी में थोड़ा गाढ़ा भी हो जाएगा और शीरा बनके तैयार हो जाएगा। अच्छे से चलाते हुए इसको बॉइलिंग स्टेज पे ही हमने चलाते हुए इसको पकाना है। 5-6 मिनट में हमारा शीरा बनके तैयार हो गया। देखो कैसे गाढ़ा भी हो गया और बनके बिल्कुल खुशबूदार शीरा बनके तैयार हो गया। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। अब हम एक सर्विंग बाउल लेंगे और उसमें बेसन के शीरे को या बेसन के पाने को सर्व करेंगे। बाउल में अपना बेसन का शीरा भर लेंगे और कटे हुए काजू बादाम और सौंगी के साथ, किशमिश के साथ हम अपने शीरे को सर्व करेंगे। हमारा गर्मा गर्म बेसन का पाना या बेसन का शीरा बनके तैयार है सर्दियों में एंजॉय करने के लिए। बिल्कुल गरम गरम हमारा शीरा बनके तैयार है। सर्दियों में ये
सर्दियों में ये सेहत के लिए भी बहुत अच्छा रहता है। इसे ज़रूर बना के सर्दियों में बना के पीना चाहिए, बच्चों को भी देना चाहिए। खांसी ज़ुकाम के में भी ये बहुत फ़ायदेमंद रहता है। हमारा गर्मा गर्म सर्दियों में एंजॉय करने के लिए बेसन का शीरा बनके तैयार है।